दोस्तों, समयोग फाउंडेशन के YouTube चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, बदलते हुए मौसम और बढ़ते हुए पॉल्यूशन की वजह से कफ एंड कोल्ड, जुखाम, साइनस, संक्रमण आदि तमाम समस्याएं होने लगती हैं और इन समस्याओं का योग में क्या निदान है, किस तरह से इनसे मुक्ति पाई जा सकती है, वही मैं आपको बताने वाला हूं। और आज प्राणायाम के विषय में चर्चा करूंगा। आज मैं आपको 4 महत्वपूर्ण प्राणायाम बताऊंगा। इन्हें नियमित रूप से करके आप कफ एंड कोल्ड या साइनस की समस्या से पूरी तरह से मुक्ति पा सकते हैं। तो आइए, सबसे पहले मैं कपालभाति प्राणायाम के बारे में बता रहा हूं और प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। कपालभाति प्राणायाम कफ एंड कोल्ड के लिए बहुत उपयोगी प्राणायाम है, लेकिन आपको करना किस तरह से है वो मैं बता रहा हूँ। कपालभाति प्राणायाम और इसके कुछ वेरिएशन। तो सबसे पहले कमर गर्दन सीधी रखते हुए सुखपूर्वक किसी भी अवस्था में, यानी किसी भी आसन में जो सुखपूर्वक लगे आप उसमें बैठ सकते हैं। तो मैं अभी पद्मासन में बैठा हुआ हूँ और देखिए किस तरह से कपालभाति प्राणायाम को करना है। कपालभाति प्राणायाम का जो पहला वेरिएशन है उसे 3 राउंड में पूरा करना है, यानी 3 राउंड करने हैं। उसके पहला राउंड में करके दिखाता हूँ। पहला राउंड यानी 30-30 स्ट्रोक लगाने हैं। 30 स्ट्रोक लगाने के पश्चात पूरी तरह से प्राणवायु को बाहर निकाल करके अपने नेवल को अंदर खींच करके कुंभक लगाना है। तो आइए पहला राउंड में करके दिखाता हूँ। कमर गर्दन सीधी, अपनी क्षमता अनुसार श्वास को बाहर रोक करके गहरी भर लेना है। इस तरह से इसके 3 राउंड लगाने हैं। एक बार और करके दिखा देता हूं। इस तरह से 2 राउंड करने हैं। तीसरा राउंड और अपने आप कर लेना है। इतना आप समझ गए होंगे। दूसरा वेरिएशन कपालभाति प्राणायाम का बता रहा हूं। दूसरे वेरिएशन में अपनी उंगलियों से लेफ्ट नोस्ट्रिल को बंद करके राइट नोस्ट्रिल से श्वास को बाहर फेंकना है। अपने आप श्वास अंदर आ जाता है। फेंकने पर फोर्स लगानी है, पावर लगानी है। देखिए, फिर कुंभक लगाना है। पूरा गहरा भर ले। इसी तरह से 3 राउंड अपने राइट नोस्ट्रिल से करने हैं और फिर लेफ्ट से भी करना है। लेफ्ट से भी 1 राउंड करके दिखा देता हूं। पूरी गहरी सांस ले लें। इस तरह से बदल करके 3-3 राउंड दोनों नोस्ट्रिल से करना है। अब तीसरा वेरिएशन कपालभाति का ऑल्टरनेटिव, यानी एक बार राइट से श्वास फेंकना है, राइट से अंदर आ जाएगा, फिर लेफ्ट से फेंकना है, लेफ्ट से अंदर आएगा। इस तरह से बदल करके दोनों से करना है तीसरे वेरिएशन को। किस तरह से आप देखिए, गहरी सांस ले लें। इसमें कुंभक नहीं लगाना है। 3 डीप ब्रीदिंग करनी है। एक बार फिर से करना है।
क्लीन डीप ब्रीथिंग। 3 राउंड इसके करने हैं। ये अभी कपालभाति प्राणायाम किया। दूसरा प्राणायाम भस्त्रिका प्राणायाम करना है। कफ एंड कोल्ड के लिए किस तरह से करना है? हाथों की सपोर्ट के साथ करना है। दोनों हाथों को ऊपर उठा लेते हैं इस तरह से, पूरा ऊपर। जब हाथों को एल्बो से बेंड करते हुए नीचे लाएंगे मुट्ठी बनाते हुए, तो श्वास छोड़ेंगे, ऊपर लेके जाएंगे उंगली खोलते हुए, श्वास को बाहर अंदर भरेंगे। तो इस तरह से श्वास छोड़ते हुए अंदर बढ़ते हुए इस तरह से करना है। इसको जल्दी जल्दी करना है। पूरा गहरा श्वास लेना है और गहरा बाहर श्वास छोड़ना है। किस तरह से? आंखें कोमलता के साथ बंद करके रिलैक्स। 30 से 40 श्वास अंदर भरने हैं, छोड़ने हैं। इस तरह से 3 राउंड भस्त्रिका प्राणायाम के करने हैं। ये दूसरा प्राणायाम हुआ। और अब तीसरा प्राणायाम करेंगे, अनुलोम विलोम प्राणायाम। बहुत सारे मित्र अनुलोम विलोम प्राणायाम की विधि जानते हैं, लेकिन मैं फिर भी यहाँ पर करके दिखा रहा हूँ। इन 2 प्राणायामों से जो अभी हमने किए, इनके माध्यम से हमारी नॉस्ट्रिल क्लीन हो जाती है, यानी नासारंध्र बिल्कुल खुल जाते हैं। अनुलोम विलोम प्राणायाम करने में सरल हो जाता है, आसानी हो जाती है। तो किस तरह से करना है? कमर गर्दन सीधी रखते हुए प्राणायाम मुद्रा बना लेते हैं इस तरह से, और राइट नॉस्ट्रिल को क्लोज करके धीरे से लेफ्ट से श्वास अंदर भरनी है। पूरा अंदर भर के लेफ्ट को क्लोज करना है। राइट से धीरे धीरे श्वास को बाहर निकालना है। फिर राइट से ही भरेंगे। राइट क्लोज करके लेफ्ट से, फिर जिससे छोड़ते उसी से हर बार भरते जाएंगे। लंबा भरेंगे, लंबा छोड़ेंगे। आंख बंद करके 4 से 5 मिनट तक अनुलोम विलोम प्राणायाम का अभ्यास स्थिर अवस्था में बैठ करके करना है। श्वास के स्पर्श को पूरा महसूस करते हुए पूरा अंदर भरना है, पूरा बाहर छोड़ना है। ये अनुलोम विलोम प्राणायाम का अभ्यास 4 से 5 मिनट करना है। और चौथा प्राणायाम जो मैं बताने वाला हूँ वो है भ्रामरी प्राणायाम। बहुत उपयोगी प्राणायाम है। इसको कैसे करना है इसकी विधि भी मैं बता देता हूँ। इसके लिए कमर गर्दन सीधी रखते हुए सुखपूर्वक बैठेंगे। अपने दोनों कानों को दोनों थंब से बंद कर लेंगे, यानी साउंड प्रूफ कर देंगे, बाहर का कुछ सुनाई ना दे। और अंदर हमने गले से एक गुंजार करना है, जैसे भौंरे की गूंज होती है। बी इज हमिंग साउंड गले से निकालनी है। इसके लिए अपनी टंग को फोल्ड करके ऊपर तालू में लगा लेते हैं और तब हमने साउंड निकालनी है, यानी वाइब्रेशन से अंदर करना है। इस अभ्यास को हम 5 to 6 टाइम करेंगे सुखपूर्वक बैठते हुए। यहाँ पर मैं 2 बार करके बता रहा हूँ। देख लीजिए किस तरह से दोनों कानों को बंद करके आईज को ढक लेते हैं और उंगली से थोड़ा सा नोस्ट्रिल को प्रेस करते हैं और ये मुद्रा इस तरह से बना लेंगे। अब गहरा श्वास भरेंगे और टंग को फोल्ड करेंगे। किस तरह से करना है देख लीजिए। गहरी श्वास लेते हैं, श्वास छोड़ दीजिए। इस तरह से इन 4 प्राणायामों का अभ्यास करना है और इन चारों प्राणायाम को करने से
कफ एंड कोल्ड की समस्या का निदान हो जाएगा और कभी भी साइनस या संक्रमण की समस्या नहीं हो पाएगी। इस वीडियो में मैंने ये 4 प्राणायाम बताए। अगली वीडियो में कफ एंड कोल्ड के लिए मैं योग आसनों का आसन किस तरह से कौन कौन से आसन करने चाहिए उनका वर्णन करूंगा। मेरे साथ जुड़ने के लिए आप सबका हृदय से बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओम नमस्ते, थैंक यू सो मच।